जैसे ही टी-रेक्स मूवी में दहाड़ मारता है तो उसकी आवाज हमें कुछ ऐसे बताई जाती है, मतलब एकदम तबाही तोड़फोड़ गुस्सैल राक्षस जैसी। पर असल में रियलिटी तो कुछ और ही है, क्योंकि आज की टेक्नोलॉजी की मदद से साइंटिस्ट ने ये पता कर लिए हैं कि असली टी-रेक्स की आवाज कैसी थी। और सच कहूँ तो उनकी असली आवाज मूवीज में दिखाई गई आवाज से भी खतरनाक है।